Hello guys, welcome to this video and जैसा कि मतलब जमती कि तुम देखिपो यहाँ मोर गाँ आने कह गले गाँ नुहे लाइक मो मामू घर देखिपो के सारा ग्रीनरी अच्छी आई नो यहाँ नुआ नुहे बट हाँ मामू घर को आसले क्या भल लगे प्लस एत ग्रीनरी देखले तो मत बहुत भल लगे। देखुच ये जो बड़ बड़ गछ जो आप देखुं एत बड़ बड़ पत्र आपको शागुआन गछ कहते ये ना छोट माने मो मामा छोट जो ना से लगाई देखिपो के माने गछ अच्छी माने आमर कह गले बारी प्रॉपर बारी बहुत सारा गछ अच्छी लाइक कोबी हार्वेस्ट कराई सेपटे आहरी बहुत जगह अच्छी मोर माने छातटा सेपटे काम चलती कहीं मोर मामू मौसी घर बाहागर हम आगू तो सेपटे काम चलती नुआ घर हम बोलिकी ऑलमोस्ट काम हो गलानी खाली कलर हम आईटा मोर माने आमर ठाकुर घर आ मोर सान भाई आठी आमर पूजा पूजी हुए सबू माने मेन ठाकुर घर तो तले अच्छी बट यहाँ आगुरी थिला ठाकुर घर तो से भी पूजा पूजी हुए एपटे है आउटे बारी एपटे गछ पत्र भी यहाँ है आंब गछ सेपटे अच्छी सेपटे अच्छी आमर कदली गछ सेपटे को गछ अच्छी मुझे जानी कहीं जानी सेपटे आहरी जगह अच्छी मैंने भितर गले किंतु ऑब्वियसली मत अलाउ नहीं कहीं वर्षा दिन साप फाप बोलते से आठी आमर ट्यूबवेलटा अच्छी से कपड़ा धुआ हुए आ भाषण मजा हुए बस ये आज थैंक यू।